इस फल को इंसान खाते तो हैं, लेकिन इस फल का पेड़ नहीं लगा पाते। और ऐसा भी नहीं है ये कोई छोटे पेड़ पे उगता है, बल्कि इसका बहुत बड़ा पेड़ होता है। पर फिर भी इंसान चाह के भी इसका पेड़ नहीं उगा सकता। दरअसल दोस्तों, इसका नाम है काफल, जो सिर्फ नेपाल, उत्तराखंड और हिमाचल के पहाड़ों पे ही मिलता है। इसे खाने के बाद अगर इसके बीज को जमीन में गाड़ के अच्छे से देखभाल करोगे तब भी ये नहीं उगेगा, क्योंकि इसके बीज का शेल बहुत हार्ड होता है, जिसकी वजह से इसके अंदर ना तो पानी और ना ही ऑक्सीजन जा पाता है। तो पेड़ कैसे ही उगेगा। पर जब एक चिड़िया इस फल को खा लेती है तब उसका बीज उसके पेट में चला जाता है। चिड़िया के पेट के एंजाइम बीज को सॉफ्ट बना देते हैं और चिड़िया जिस जगह पे बीट करती है वहाँ वो पेड़ नेचुरली उग जाता है।